प्रयागराज में फिर से बाढ़ का खतरा। गंगा और यमुना नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। पिछले 36 घंटों में इसमें 2 से 3 मीटर की वृद्धि हुई। इस समय फफामाऊ में गंगा का स्तर है 82 मीटर, वहीं नैनी में यमुना का स्तर 83.18 मीटर है। हालांकि जलस्तर अभी खतरे के निशान से नीचे है, लेकिन लगातार बढ़ोतरी होने से हालात बिगड़ सकते हैं। कच्छार और निचले हिस्सों में पानी घुस चुका है। प्रशासन ने बताया, जलभराव न रोका तो 7 तहसीलों के 103 इलाके प्रभावित हो सकते हैं। लोगों से अपील की गई है कि नदी और घाटी के आसपास न जाएं और सतर्क रहें। ये 2 महीने में चौथी बार है जब प्रयागराज को बाढ़ का सामना करना पड़ रहा है।